गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इन टूडेज लेक्चर वी विल डिस्कस द प्रोसेस ऑफ सेटिंग अप अ न्यू एंटरप्राइज. द एंटरप्रेन्योर नीड्स क्रिएटिविटी, इंडिपेंडेंट थॉट एंड स्ट्रेटेजिक प्लानिंग स्किल्स इन ऑर्डर टू ड्रॉ एन एक्शन प्लान फॉर स्टार्टिंग अ न्यू एंटरप्राइज. Starting up a new enterprise include the steps, 20 steps which you are seeing on your screen. We will discuss these steps one by one. The first step is identifying and generating the idea or opportunity. This step we have already discussed in detail. We have discussed that the entrepreneur uses various techniques for identifying and generating the idea. For example, brainstorming technique, brain mapping technique, brain writing technique, group discussion, scamper, data collection through surveys, market research, etc. So with the help of these techniques, the entrepreneur generates various ideas and try to take the benefit of these ideas. Second step is environmental scanning. After identifying the idea, the entrepreneur goes for environmental scanning. Environmental scanning, as we have already discussed, means understanding of various components of environment like economic environment, political environment, socio-cultural environment, technological environment, natural environment, demographic environment, and international environment. Environmental study or scanning acts as preliminary study before the project analysis. Third step is feasibility study. Feasibility study determines the possibility of success of an idea. It tells whether the idea can be made a reality or not. So, different aspects of feasibility study includes the market feasibility, technical or operational feasibility, financial feasibility, and organizational feasibility. In market feasibility, market research is conducted in order to know that what is the size of the market, what is the market potential, what is the current demand and prospective demand, what is the consumption pattern, what is the competition and consumer preferences. Whereas in technical and operational feasibility, the technology to be used in the business is studied. What type of technology is required? What is the cost of the technology? And in operational feasibility, we see physical requirements like space and type of building required, type of utilities like power, water, etc. required. Under the financial feasibility, the potential investment required in the business is judged. The sources of capital are find out, cost of starting the business, cost of production and profitability projections are made. In organizational feasibility, organizational structure required for the proposed business is determined. So in the third step, feasibility study, we have seen that how feasible it is to convert the idea into a successful business enterprise, and in this we have studied market feasibility, technical or operational feasibility, financial feasibility and organizational feasibility. Fourth step is selecting the type of business. इसमें एंटरप्रेन्योर ये डिसाइड करता है
that the business is going to be an industry or the commercial activities. And it all depends upon the market demand and technology required in the business. So, in this, the entrepreneur decide ki usko manufacturing karna hai ya trading karna hai. Next, fifth step is scale or size of the business. इसमें एंटरप्रेन्योर डिसाइड करता है कि जो बिजनेस है इट विल बी अ स्मॉल स्केल बिजनेस और अ लार्ज स्केल बिजनेस. और ये डिपेंड करता है कि कितनी कैपिटल की रिक्वायरमेंट है, डिमांड कितना है और कैपेसिटी क्या है रिस्क बियरिंग की और मैनेजमेंट की. डिपेंडिंग अपॉन दैट स्मॉल स्केल और लार्ज स्केल बिजनेस इज डिसाइडेड. सिक्स्थ स्टेप इज सिलेक्शन ऑफ प्रोडक्ट. प्रोडक्ट इज द कोर ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन. और प्रोडक्ट को सिलेक्ट करते टाइम एंटरप्रेन्योर को ये देखना है कि प्रोडक्ट की डिमांड क्या है, उसकी मार्केट कैसी है और इससे एसोसिएट होने पे बिजनेस की रेपुटेशन क्या होगी, क्या टेक्नोलॉजी रिक्वायर्ड है और प्रॉफिटेबिलिटी क्या होगी, क्या इस प्रोडक्ट से रिलेटेड कुछ गवर्नमेंट कंसेशन सब्सिडीज हैं या नहीं हैं. सो इसी के बेसिस पे हम प्रोडक्ट डिसाइड करते हैं. सेवन स्टेप इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. इस पे आपको शॉर्ट क्वेश्चंस में भी यू कैन फाइंड अ क्वेश्चन दैट इज़ प्रिलिमिनरी प्रोजेक्ट रिपोर्ट, जिसे हम PPR बोलते हैं. यहाँ पर इट इज़ अ सिंपल डाटा शीट दैट प्रोवाइड्स डिटेल्स अबाउट द फर्स्ट रिक्वायरमेंट ऑफ मनी, मैन पावर एंड मटीरियल फॉर सेटिंग अप द प्रोजेक्ट, टाइप ऑफ टेक्नोलॉजी एंड मशीन एंड द इकोनॉमिक गेन्स एसोसिएटेड विद द प्रोजेक्ट. तो सिंपली हम कहना चाहें तो PPR जो है वो हमें प्रोजेक्ट की वायबिलिटी के बारे में बताती है कि वो कितना प्रैक्टिकल है, अचीवेबल है, अटेनेबल है. तो इसमें हम जब PPR बनाते हैं तो जो कंटेंट्स हम इंक्लूड करते हैं उसमें डिटेल्स आती हैं बिजनेस की, बिजनेस का नाम क्या है, लोकेशन क्या है, टाइप क्या है, नेचर क्या है. सिमिलरली एंटरप्रेन्योर कौन है, उसका नेम, उसका एड्रेस, उसकी एजुकेशन, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, ट्रेनिंग को हम इंक्लूड करते हैं. साथ ही साथ हम इंक्लूड करते हैं व्हाट काइंड ऑफ रॉ मटेरियल इज़ रिक्वायर्ड, व्हाट विल बी द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट एंड व्हाट आर द वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, फिक्स्ड कॉस्ट रिक्वायरमेंट, फिक्स्ड कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट के लिए हम डिटेल्स इसमें बताते हैं. हम बताते हैं कि प्रोजेक्ट की प्रॉफिटेबिलिटी क्या होगी. सो PPR इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो कि आगे बनने वाली प्रोजेक्ट रिपोर्ट के लिए बेसिस फ्रेम करता है. नेक्स्ट इज सिलेक्शन ऑफ फॉर्म ऑफ ऑनरशिप, स्टेप नंबर 8. इसमें फॉर्म ऑफ ऑनरशिप में हम देखते हैं कि ये सोल प्रोप्राइटरशिप होगा, पार्टनरशिप होगा या ज्वाइंट स्टॉक कंपनी होगा. ये डिपेंड करता है अमाउंट ऑफ कैपिटल पे, कितनी लायबिलिटी इंक्लूडेड है और लीगल फॉर्मेलिटीज क्या क्या इंक्लूडेड है. नाइन्थ स्टेप इज द लोकेशन ऑफ बिजनेस यूनिट. ऐसा कहा जाता है दैट देयर आर 3 इंपॉर्टेंट डिसीजन बिफोर स्टार्टिंग अ बिजनेस. दीज आर लोकेशन, लोकेशन एंड लोकेशन. लोकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर और इसको डिसाइड करते टाइम एंटरप्रेन्योर देखता है दैट उस पर्टिकुलर लोकेशन पे अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल कैसा है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, बैंकिंग फैसिलिटीज़ कैसी हैं, लेबर अवेलेबिलिटी क्या है और कम्युनिकेशन एंड गवर्नमेंट इंसेंटिव्स अवेलेबिलिटी क्या है. स्टेप नंबर 10, रिक्वायरमेंट ऑफ फाइनेंस एंड डिजाइनिंग कैपिटल स्ट्रक्चर. कैपिटल स्ट्रक्चर में एंटरप्रेन्योर डिसाइड करता है कि क्या डेट और इक्विटी का रेशियो होगा, कितने फंड्स उसको अपने यूज़ करने हैं और कितने बोरोड करने हैं, और बोरोड में भी उसको लोन्स लेने हैं, शेयर इशू करने हैं या डिबेंचर्स इशू करने हैं. 11th स्टेप इज़ एक्विजिशन ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी. एनी प्रॉपर्टी और राइट
which provides a trade a commercial advantage is called intellectual property. इसमें हम include करते हैं trademark, copyrights and patents को. तो entrepreneur को देखना है if some intellectual property right is required तो उसकी acquisition के लिए process follow करें. 12th step is physical facilities. फिजिकल फैसिलिटीज़ में डिसाइड किया जाता है टाइप ऑफ मशीनरी के बारे में, एक्विजिशन ऑफ मैन्युफैक्चरिंग नाउ हाउ के बारे में, इक्विपमेंट्स के बारे में, और ये डिपेंड करता है साइज ऑफ बिजनेस, स्केल ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज़ एंड टाइप ऑफ बिजनेस एक्टिविटीज़ के ऊपर. स्टेप 13 है प्रिपरेशन ऑफ प्रोजेक्ट रिपोर्ट. इस स्टेप को हम आगे डिटेल में भी स्टडी करेंगे, बट यहाँ पे हम ब्रीफ में इसको देख रहे हैं दैट प्रोजेक्ट रिपोर्ट इज अ रिटन डॉक्यूमेंट विच इज प्रिपेयर्ड बाय एंटरप्रेन्योर एंड डिस्क्राइब ऑल द रेलिवेंट एक्सटर्नल एंड इंटरनल एलिमेंट्स इन्वॉल्व्ड इन स्टार्टिंग अ बिजनेस. इट इंक्लूड्स वेरियस फंक्शनल प्लान्स लाइक फाइनेंस, मार्केटिंग, ह्यूमन रिसोर्सेज एंड मैन्युफैक्चरिंग. 14th step is preparation, registering SSI unit. वैसे तो small scale industries के लिए registration voluntary है, लेकिन इसको कराने से बहुत से benefits मिल जाते हैं, जैसे कि government की तरफ से बहुत सी assistance मिल जाती है, loans easily मिल जाते हैं, tax payment में relaxation मिल जाता है. तो इन बेनिफिट्स के देखते हुए एंटरप्रेन्योर्स को हमेशा सजेस्टेड होता है कि वो एसएसआई यूनिट में अपना रजिस्ट्रेशन कराएं. रजिस्ट्रेशन दो तरीके का हो सकता है, प्रोविजनल एंड परमानेंट. प्रोविजनल इनिशियली 5 years के लिए होता है और परमानेंट लाइफ टाइम होता है, और ये प्रोडक्शन के स्टार्ट होने के बाद दिया जाता है. 15th स्टेप इज स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशंस. The entrepreneur needs to follow various statutory obligations, like जिस municipality limits में business operate करेगा वहाँ से municipal license लेना, power connections के लिए apply करना, state shops and establishment act के under अपने आप को register कराना, pollution control के लिए NOC लेना. यदि क्वालिटी कंट्रोल मैन्युफैक्चरिंग में फॉलो किया जा रहा है तो ISI सर्टिफिकेशन के लिए अप्लाई करना, टैक्स रिलेटेड फॉर्मेलिटीज़ फुलफिल करना, पैन के लिए अप्लाई करना, एंड RTO दैट इज़ हैवी व्हीकल यदि हम चलाएंगे तो उसके लिए ट्रांसपोर्टेशन ऑफिस से रजिस्ट्रेशन कराना, फैक्ट्रीज एक्ट में रजिस्ट्रेशन कराना. So these obligation must be complied on the part of entrepreneur. 16th step is arrangement of finance. इसमें entrepreneur देखता है कि long term and short term financial requirement क्या हैं और उन्हें कैसे complete करे, या तो bank से loan ले या shares debentures issue करे. 17th step is procurement and installation of machinery. ये काम हमें टेक्निकल एंड एक्सपीरियंस्ड पर्सनल की हेल्प से करना होता है. 18th स्टेप इज कॉम्पिटेंट एंड कमिटेड वर्कफोर्स. दिस इज़ द ह्यूमन पावर विच मेक्स अदर वर्क पॉसिबल. तो एंटरप्रेन्योर को ये डिसाइड करना है कि उसे स्किल्ड एम्प्लॉयज़ चाहिए या अनस्किल्ड एम्प्लॉयज़ चाहिए, कितना नंबर ऑफ और टाइप ऑफ एम्प्लॉयज़ चाहिए, और क्या उन्हें किसी ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है, और कैसे उनका मोटिवेशन अपडेट रखना है. 19th इज़ प्रोक्योरमेंट ऑफ इनपुट. इसमें हम रॉ मटेरियल की बात करते हैं जिससे हमारा प्रोडक्शन प्रोसेस स्टार्ट हो सके. 20th एंड लास्ट स्टेप इज़ कमेंसमेंट ऑफ कमर्शियल प्रोडक्शन. कमर्शियल प्रोडक्शन के स्टार्ट करने से पहले इट इज़ एडवाइजेबल टू दी एंटरप्रेन्योर कि पहले वो टेस्ट रन करे, अपने प्रोडक्शन को टेस्ट बेसिस पे रन करके देखे, यदि ये वहाँ सक्सेसफुल है तभी कमर्शियल प्रोडक्शन स्टार्ट करे, जिससे कि वेंचर सक्सेसफुल वेंचर बन सके.
तो यहाँ पर बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले एंटरप्रेन्योर को ये 20 स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं। थैंक यू।